नमस्कार दोस्तों, ये वोल्टास कैसी है। इसमें कंप्लेन है F8 एरर का। F8 का मतलब होता है कि आउटडोर का कोयल टेम्परेचर खराब है। ये रहा F8। आउटडोर का एम्बिएंट टेम्परेचर खराब है। देखिए एम्बिएंट टेम्परेचर इसको ये गिलहरी काट दिया था, इसको दूसरा लगाया ये वाला, ये चल गया। और दूसरा एक और प्रॉब्लम था, इसमें फ़ैन काफ़ी स्लो चल रहा था। इसका AC फ़ैन है, तो इसमें कैपेसिटर बदल दिया मैं 3 का। अभी पूरी तरह ठीक हो गया। हवा भी पूरा तेज़ दे रहा और ये कूलिंग भी ठीक ठाक कर ही रहा। देखिए सही चल रहा है, एकदम हवा दूर तक दे रहा है। पहले क्या था, ये कोयल पूरा हीट हो रहा था, अब है कि इतना हीट नहीं हो रहा है, नॉर्मल हो रहा है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू।